घर में छोटे छोटे बच्चे हैं अक्सर करके इस बीमारी के बारे में जान लें, वरना ये इतना भयानक बीमारी है कि बच्चों को तो छोड़ता ही नहीं है, बहुत ही ज़्यादा हावी हो जाता है उनके ऊपर। हाथ वाथ पे लगा है पूरा एकदम जूठा उठा, कोई तो सुर्दियाँ खा लेता है, इसे निकालेगा और इसे फेंकेगा ऐसे, तब क्या करेगा, दीवार वाल में इसे पोछ पाछ देगा। तब आप जाएंगे है और बताइए क्या हाल है, धाए से आपके साथ हाथ मिलाया, ले हाथ में उसके था और आपके हाथ पे धाए से चिपक गया। अब वही तो आज मैं आपको बताता हूँ खांसी के बारे में, बहुत ही भयानक खांसी, जिसके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं अक्सर करके इस बीमारी के बारे में जान लें, वरना ये इतना भयानक बीमारी है कि बच्चों को तो छोड़ता ही नहीं है, बहुत ही ज़्यादा हावी हो जाता है उनके ऊपर। जिसको भी ये बीमारी होता है ऐसा खांसी होगा, बाप रे बाप, इतना भयानक परेशान करता है, खांसे का जैसे ऐसा लगेगा फेफड़ा भी धाए धाए मुँह से बाहर निकल जाएगा, इतना भयानक परेशान करता है। और ज़्यादातर ये बच्चों को परेशान करता है। बच्चों को एक बार हो गया तो समझ लीजिए कि बहुत दिक्कत हो जाती है। देखिए, अब इस बीमारी का नाम है वूपिंग कफ। वूपिंग कफ नाम क्यों पड़ा, इसका भी इतिहास है। परटोसिस इसका दूसरा नाम है। दो नाम से खांसी जाना जाता है, जिसका नाम है वूपिंग कफ या तो परटोसिस, कुछ भी कह सकते हैं। तो वूपिंग कफ भैया इसको इसलिए कहा जाता है काहे कि जब किसी को भी बीमारी होता है, वो कुछ देर खांसता है तो खांसने के बाद में हूँ हूँ करके आवाज़ आता है, गले में से हूँ हूँ आवाज़ आएगा। जब सांस अंदर लेगा तो हूँ हूँ करके आवाज़ आता है, ऐसे ऐसे। तो इसलिए इसका नाम रख दिया गया, इस खांसी का नाम वूपिंग कफ। कोई पूछे भैया इसका नाम वूपिंग कफ क्यों है, तो सीधा बताइए कि खांसी आने के बाद में जब सांस अंदर लेता है मरीज तो उसके गले में भैया हूँ हूँ करके आवाज़ आता था, इसलिए इसका नाम वूपिंग कफ रख दिया गया। उसके बाद परटोसिस क्यों रखा गया, परटोसिस इसलिए रखा गया कि भैया ये जो बीमारी है, एक बैक्टीरिया होता है, बैक्टीरिया से ही बीमारी फैलते हैं, बैक्टीरिया वायरस से ही होते हैं। जब किसी के अंदर घुसते हैं दाएं से तो इन्हीं लोग, गधा लोग सब बीमारी फैलाते हैं। तो देखिए, तो यहाँ पे बैक्टीरिया का नाम था भैया, बैक्टीरिया सीधा मैं लिख देता हूँ, इस बैक्टीरिया का नाम था बोर्डेटेला परटोसिस, याद रखिएगा, बोर्डेटेला परटोसिस। तो बोर्डेटेला को काट दिया गया, अब परटोसिस जो नाम रखा, परटोसिस वाले शब्द को उठा लिया गया और उसी के आधे नाम से नाम रख दिया गया भैया कि परटोसिस। बोर्डेटेला परटोसिस बैक्टीरिया से ये बीमारी फैलता, यही बैक्टीरिया जब किसी के अंदर घुसता है, चाहे बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, तो ये बीमारी फैला देता है। ऐसा खांसी आएगा कि गला वाला पूरा एकदम परेशान हो जाता है, बहुत भयानक, एकदम दिक्कत में ला के रख देता है। रात में ऐसा खांसेगा कि पूरा परिवार परेशान हो जाता है। अब उसके बाद आप ये जानिए कि सबसे ज़्यादा हावी किसके अंदर होता है। हावी जो छोटे बच्चे होते हैं, इन्फेंट, उनके अंदर बहुत हावी होता है। जिस बच्चे की उम्र लेस देन 12 मंथ से कम होती है, यानी 1 साल से कम जिस बच्चे की उम्र होती है भैया, उसके अंदर बहुत हावी, अगर ये वायरस घुसा उसके अंदर, उस बच्चे के अंदर, तो इतना हावी हो जाएगा, इतना हावी कि उस बच्चे की मृत्यु तक हो सकती है। तो छोटे बच्चे जिसके घर में भी हैं, ये अक्सर करके इस बीमारी के बारे में जाने, बहुत खतरनाक बीमारी है। अब सवाल आता है किसको किसको हो सकता है, बच्चे को हो सकता है, बूढ़े को हो सकता है, जवान है उनको भी हो सकता है, किसी को भी हो सकता है बीमारी। सबको अटैक करता है वायरस, परटोसिस नाम का जो वायरस है सबको अटैक कर देगा, किसी के भी अंदर घुस जाता है। उसके बाद में और ये बच्चे के अंदर ये इतना हावी क्यों होता है, इसको भी जानिए। काहे कि देखिए, हमारे शरीर के अंदर इम्यून सिस्टम होता है। इम्यून सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जो बीमारियों से लड़ने काम करता है, दो हाथ उसके साथ करता है भैया। जैसे किसी भी देश के बॉर्डर पे लगे होते हैं आर्मी सोल्जर्स लगे होते हैं, आतंकवादी घुसे तो धाए से उसको उड़ा देते हैं, उसी हिसाब से हमारे अंदर बैठा है इम्यून सिस्टम। अगर कोई वायरस बैक्टीरिया जो घुसने की कोशिश करता है, सबसे पहले कहता है आइए हमसे निपटिए, तुरंत उसके खिलाफ जंग छेड़ देता है, अब मार के लौटा देता है, भाई ऐसे आया है आक्रमण करने, बीमारी फैलाएगा। लेकिन कभी कभी हावी हो जाते हैं, कुछ बैक्टीरिया भी हावी हो जाते हैं। लेकिन बच्चे के अंदर क्या होता है कि वही जो बीमारियों से लड़ता है, यानी कि जो आर्मी सोल्जर है हमारे बॉडी में, वो बेचारा फल फूल रहा होता है, वो बन रहा होता है। उस वक्त अभी नया नया बच्चे का जन्म हुआ है, उसके अंदर बढ़िया से वो सिस्टम डेवलप ही नहीं हुआ है। बस इसीलिए बैक्टीरिया जब घुसता है तो हावी हो जाता है, वहाँ पे कोई सुरक्षा देने वाला है ही नहीं।
तो बच्चे के अंदर बहुत हावी, इसलिए अब हमारे अंदर उतना हावी हो नहीं पाता है। इम्यून सिस्टम हमारा मजबूत होता है, ताकत है पूरा, एकदम मार के लौटा देगा तुरंत वही पे। तो यहाँ पे ध्यान से समझिए कि जो है इसलिए बच्चे के अंदर बहुत हावी होता है, बच्चे को बचाना आवश्यक है। अब इसके लक्षण क्या क्या हैं, इसको भी आप बहुत आराम से सुनिए। अगर ये बीमारी हो गई है तो पहचानेंगे कैसे, इसको कैसे पहचान में आएगा कि भैया हाँ सचमुच का ये वूपिंग कफ आपको हो गया है। पहचानने का तरीका क्या क्या है, जिसको कहते हैं लक्षण, सिम्टम्स क्या क्या है इसके। देखिए इसका सिम्टम है भैया स्नीजिंग, यानी कि छींक आएगी, बहुत छींक आएगी। जब ये बीमारी है तो आपको छींक आना चालू हो जाएगा, छींकेंगे बार बार। उसके बाद वाटरिंग आइज, यानी कि जैसे आपका आँख आप देखें कभी कभी आप देखे हैं कि जैसे कुछ आँख में चला जाता है तो आँखों में पानी आ जाता है, तो अखियाँ में पूरा इसे पानी वानी भरा रहेगा हमेशा, इस बात को याद रखिए। सोर थ्रोट, इसका मतलब क्या हो गया सर, तो इसका मतलब ये हो गया कि आपका जो ये गला है ना, गले में हमेशा दर्द रहेगा, पीड़ा रहेगा, गटे उटे बहुत दुखाएगा आपका, पेन होगा। उसके बाद क्या हो गया, ब्लॉक्ड नोज, नाक वाक जाम हो जाएगा, नाक वाक पूरा सांस वास लेने में बहुत दिक्कत होगी, जाम हो जाएगा नाक वाक। तो ये सब इसके यही सब इसके लक्षण हैं पहचानने के। और भी स्लाइटली रेज्ड टेम्परेचर, यानी कि आपका तापमान भी बढ़ जाएगा, बुखार आने की शंका रहती है, बुखार उखार थोड़ा बहुत रहेगा, ज़्यादा नहीं रहेगा, बुखार रहेगा आपको, यानी कि टेम्परेचर यानी कि बॉडी का तापमान जो है आपका बढ़ा रहेगा। अब देखिए फीलिंग जनरली अनवेल, यानी कि आपको ऐसा महसूस भी होने लगेगा कि भैया हम किसी न किसी बीमारी से पीड़ित हैं, ये महसूस होगा आपको। यहाँ पे लिखा है ये सब इसके जो है लक्षण है, इससे पहचान आप पता कर सकते हैं। उसके बाद क्या है, यहाँ पे मैंने जगह नहीं था इसलिए नहीं लिखा है, और बताता हूँ। आपको खांसी बड़ी तेज आएगी, खांसी आएगी, रात में सोएंगे तो खांसी आएगी, और जब खांसेंगे तो उसमें भैया आपका बलगम निकलेगा। जब खांसेंगे तो जैसे खेखार नहीं होता, खेखार उसको फ्लेम कहते हैं, PHLEGM, फ्लेम कहते हैं। तो फ्लेम आपका हमेशा मुंह से निकलेगा, म्यूकस जिसको कह सकते हो आप। तो जब खांसेंगे तो बहुत ज़्यादा खेखार आएगा, जैसे बूढ़ पुरानिया आदमी को खेखार आता है, तो बूढ़ पुरानिया को जैसे खांसी आता है ना, तो खेखार हमेशा निकलता है, तो ये सब बहुत निकलेगा जिसको भी ये खांसी होती है। जैसे गाँव में आप देखे होंगे कि जिसके घर में दादा वादा जी हैं, जिस खटिया पे सोते हैं वहाँ पे बगलिए में एक ठो बर्तन में राखी वाखी भर के आदमी रख देता है कि भैया जब कहाँ उठ वैसे बेचारे एकदम बीमार रहते हैं, उठ के कहाँ हमेशा जा पाएंगे थूकने, और वहीं थूक दे तो पूरा गंदगी हो जाएगा। तो पूरा बर्तन में राखी डाल के और उसी में खांस के दादाजी पूरा थूके रहते हैं, और उसको ले जाके फिर फेंक दिया जाता है ऐसा जगह जहाँ पे इंसान नहीं जाता है जल्दी, तो नाली वाली में ले जाके फेंक देते हैं। हालांकि बढ़िया सिस्टम है, वरना गंदगी मच जाएगा पूरा। तो ये सारी चीज़ें हैं। और उसके बाद एक और भी है कि भैया खांसी जब आएगा तो हूँ करके आवाज़ आएगा, जब सांस आप अंदर लेंगे तो गले में से हूँ करके आवाज़ आएगा, जिसके वजह से इसका वूपिंग कफ नाम हुआ पड़ा है, इस बात को याद रखिए। और खांसी आने के बाद ये भी हो सकता है कि वॉमिटिंग हो सकती है, उल्टी हो सकता है, आपको उल्टी भी होने का संभावना बहुत ज़्यादा होता है। आप ध्यान से सुनिए। अब यहाँ पे ये जानिए कि भैया इससे बचा कैसे जाए। इससे बचना ऐसे है कि किसी का भी जूठा उठा ना खाएं, कहे कि लार वार जो होता है मुंह का पूरा एकदम हाथ वाथ जूठा रहता है, उसी में बैक्टीरिया होते हैं। बैक्टीरिया आप जूठा उठा खा लेंगे, आपके मुंह के अंदर, आपके शरीर के अंदर जैसे प्रवेश करेगा मारेगा, पूरा आपका हाल खराब कर देगा। तो जूठा उठा इसीलिए भैया नहीं खाते, कहते कितना भी बढ़िया दोस्त हो, तुम तो मेरे प्यारे हो, और प्यारे के चक्कर में अपने आप को बीमार कर लोगे। तो वहाँ जूठा उठा खाने से बचिए। और उसके बाद मोहल्ले टोले में अगर किसी को हुआ है तो उसके घर में आप जाने वाने से बचें, ना जाया करें, कहा है कि वहाँ पे पूरा हवाओं में बैक्टीरिया फैला होता है। घर वर से थोड़ा दूरी बना के रखें। मोहल्ले मान लीजिए और किसी भी व्यक्ति को अगर हुआ है, उसके बाद किसी व्यक्ति को अगर हुआ है आपके आसपास, तो उसका सामान वामान यूज करने से बचे हैं, उसका सामान वामान भी इस्तेमाल करने से बचे। हैंकी हो गया, उसका कोई भी चीज़ जो इस्तेमाल करता है, खुद पर्सनल केयर आइटम्स होते हैं। मान लीजिए चले गए शादी में, ब्याह में, अरे उसके बाद में साथ में हाथ धो रहे हैं खड़े होके, लीजिए भाई आप भी हाथ वतनी पोछ ले, भाई ऐसे गधा हाथ देगा पोछने के लिए, सीधा उसको फटकार दो, बस अपना दस्ती भाई तू ही रख, नहीं चाहिए हमको दस्ती वस्ती। अपना सामान खुद यूज़ करना चाहिए, दूसरे टावल वाल भी नहीं यूज़ करना चाहिए। एक बात याद रखिए, खुद अपना सामान खुद यूज करना, किसी और का। बीमारी बहुत तेज़ी से फैलता है ऐसे। उसके बाद एक DPT नाम का वैक्सीन होता है, वैक्सीन लगवाएं, बच्चे को बचपन में ही लगा दिया जाता है। क्यों? क्योंकि उसका इम्यूनिटी पावर कमज़ोर होता है।
तो डीपीटी वैक्सीन उसको ज़रूर लगवाएं। ये बीमारी से, इसी बीमारी से लड़ने में मदद करता है। अगर आप बूढ़े जवान हैं तब भी यही वैक्सीन लगता है, ध्यान रखिए। उसके बाद अगर कोई खांसता वास्ता है, जो व्यक्ति बीमार है, अगर वो खांसा आपके अगल बगल बैठा है, अगर नाक वाक बंद नहीं किया, तुम्हारा हित तमाचा गधा नाक वाक नहीं बंद करके खांस पाता है, बीमारी तेरे अंदर बीमारी है, मुझको भी बीमारी फैलाएगा। अब ये फैलेगा कैसे, इस बात को भी आराम से जानिए, फैलता कैसे है। जब आप छींकते हैं या तो खांसते हैं, जब कोई भी व्यक्ति जिसको ये बीमारी है, सबके खांसने से नहीं फैलेगा ना। देखिए ये फैलेगा उसी व्यक्ति से। मान लीजिए हमको कोई बीमारी है और हम जैसे खांसेंगे या तो छींकेंगे, और छींकने पे भी और धाए से छींके यहाँ पे, तो जब छींकते हैं या तो खांसते हैं तो देखिएगा कि आपके मुंह से, आपके नाक से छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स निकलते हैं, पानी की छोटी छोटी बूंदें निकलती हैं। पानी नहीं, उसमें बहुत सारा चीज मिक्स होता है। अब वो हवाओं में ऐसे फैल जाती हैं, अब कुछ देर तक हवाओं में ऐसे तैरती हैं ये। तो इस बात को याद रखिए। वो छोटे छोटे जो आपके नाक से, मुंह से निकला था पानी की बूंदे, उसी के अंदर वो बैक्टीरिया होता है। और जैसे आपके अगल बगल में मान लो कोई आदमी है, अब वो सांस थोड़ी रोकेगा, सांस लिया, ऐसे आया, सांस लिया यहाँ पे, अब उसके अंदर वो हवा चला गया, धाए से खींचा, अब ले भैया फैल गया। अब उसके अंदर जो आपके अंदर बैक्टीरिया था, अब उसके अंदर धाए से घुस गया। अब ये बीमारी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल गया। इसी प्रकार से बीमारियां फैलती हैं। तो इसीलिए कहते हैं भैया कि गांव मोहल्ले में डॉक्टर भी हमेशा बताते हैं कि जब भी आप छींके तो नाक को अपने बंद कर ले, खांसे तब भी नाक को अपने ऐसे मुंह से ढक ले, बंद ना करें। बंद करेंगे तो यहाँ नसिया फट जाएगा आपका। तो ऐसे या तो इस प्रकार से ढके या तो इस प्रकार से ढके, इस बात को याद रखा करिए। उसके बाद किसी से हाथ मिलाने से, अगर जिस व्यक्ति को वूपिंग कफ है उससे आप हाथ मिलाते हैं तब भी बीमारी फैलेगा। हाथवा मिलाने से कैसे फैलेगा, ध्यान से सुनो। हाथ मिलाने से ऐसे फैलता, मान लीजिए कोई भी व्यक्ति है, वो छींका वो कहा पूरा हाथ में उसके लगा है, हाथ में लगा है पूरा एकदम जूठा उठा, कोई तो सुर्तियाँ खा लेता है, ऐसे निकालेगा और ऐसे फेंकेगा धाए से, तब क्या करेगा, दीवार वाल में ऐसे पोछ पास देगा। तब आप जाएंगे है और बताइए क्या हाल है, धाए से आपके साथ हाथ मिलाया, ले हाथ में उसके था और आपके हाथ पे धाए से चिपक गया। अब वही वायरस आपके हाथों में गया, आपके हाथों से आपके हाथ टच वच करेंगे, कभी नाक वाक खजवाएगा तब इसे छू लेंगे, बस आपके नाक के रास्ते, मुंह के रास्ते वायरस गया, फैल गया बीमारी, फिर फैल गया। इसीलिए हाथ वाथ ज़्यादा मिलाने से बचो आप, थोड़ा ध्यान रखा जाता है। किसी को भी अगर बीमारी है तो उससे दूरी बना के रखे। तीसरा क्या है कि अगर आप उस व्यक्ति का कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर लिए भैया, जैसे मान लीजिए उसका दस्ती है, उसका कपड़ा है, जिस बर्तन में खाना पानी खाता है, इन सबको भी इस्तेमाल करने से यह बीमारी बहुत तेजी से